सुन रहा है क्या? लूट अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू आदित्य सेठ टेलीकॉम। आदित्य सेठ टेलीकॉम पर अब ऑफर में केबल आ चुकी है। तो ये 65 वाट की केबल है, आप देख सकते हैं। केबल 5 चांदी की केबल है, 150 रुपये की है। भाई 100 रुपये नहीं होता पी 100 रुपये। हाँ, तो ये 100 रुपये में आ जाएंगे अपनी 65 वाट की कंपनी की प्राइस में नहीं। विजिट कीजिए आदित्य सेठ टेलीकॉम, आशीर्वाद बिल्डिंग, गली नंबर 10, बिस्मिल्लाह चौक, मिसरवाड़ी, औरंगाबाद।